हे गाइस, टुडे वी आर मेकिंग मुरमुरा पोहा और आप इनको मूढ़ी पोहा भी बुला सकते हैं। सबसे पहले हमने मुरमुरा और मूढ़ी ली है, उसको पानी में भिगो दिया है 3 मिनट के लिए। फिर अच्छे से निकाल लिया है, इसका पानी निकाल लेना है और अलग बॉल में डाल के 2 मिनट के लिए छोड़ देना है। फिर हमने एक पैन में ऑयल लिया, उसमें डाला मस्टर्ड सीड्स, हींग, करी लीव्स और अच्छे से मिक्स कर लिया। ऊपर से डाले अनियन और ग्रीन चिलीज और उसमें डाला हमने रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट, जो कि हम सब कुछ पोहे में डालते हैं वही, बस चीनी नहीं डालनी है। अच्छे से मिक्स कर लिया है, सोक्ड मुरमुरा इसके अंदर डाल दिया और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लिया। गाइस, यू विल नॉट बिलीव, ये बहुत ही टेस्टी बना था। मैंने ऐसे ही जस्ट ट्राई किया था, लेकिन अच्छा था। नहीं हो तो फॉलो कर लो, वरना